मीत भाई मैंने सुना आप 1,20,000 वाला पीसी बिल्ड 1 लाख में दे रहे हो। तो आपको भी बताता हूँ दीपक भाई, अगर आपका बजट 1 लाख है तो आप क्या क्या ले सकते हो। इसमें जो आएगा इंटेल का लेटेस्ट 14 जनरेशन का प्रोसेसर, i7 का 14700K मदरबोर्ड जो इसमें यूज हुआ है 4 एम वाला गीगाबाइट का B760M DS3 वाईफाई ब्लूटूथ वाला DDR5 एडिशन, रैम जो टोटल यूज हुआ है 16 GB का DDR5 5200 मेगाहर्ट्ज का, एसएसडी इसमें टोटल हुआ है 1 TB का NVMe Gen 4 वाला, कैबिनेट 4 फैन वाला, व्हाइट कलर, ब्लैक चाहिए तो ब्लैक भी मिल जाएगा, 750 वोल्ट का 80+ ब्रॉन्ज सेटिंग वाला पावर सप्लाई और 240 का लिक्विड कूलर। टोटल पीसी बिल्ड 1 लाख रुपीज का ऑल इंक्लूसिव GST, ऑल ओवर इंडिया डिलीवरी भी और COD भी अवेलेबल है। गेमिंग कीबोर्ड माउस कॉम्बो एकदम फ्री है।